أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم سلام عليكم ورحمة الله وبركاته खूब तहसीन पौधे में सलाम खूब हासी शुम अलैकुम सलाम खूब हम शुमा खूबी खूब हम मुतशक्किर हम खान वादे शुमा चे खबर आना हम खूब हस्तन खान वादे शुमा चे खबर आना खूब हम हाल तुम चे तो रे आलम खूब नीस्त बन तब दारम रफ्ती पीछे डॉक्टर अलान न रफ्त वागा दोर बेरी पीछे डॉक्टर वाले दारू बुखरीद वा अज इन हवाई सार मुराकबले मुराकबत कुनीद अज इन हवाई सार मुराकबत कुनीद चुन अलान दर बाजी जहाँ ये हिंदुस्तान हवा खेली सार दे बले खुसूसा दर मसलन उत्तर प्रदेश हम के चंद रोजे आफ्ताब दीदे ने मिशे मेहमी आयत मेहमी आयत मिदानी मेहमी आयत की سلام آقا بله من خوبم شما خوبی؟ خوبم متشکرم خانم آده شما چه خبر؟ آه خوب حالتون چطوره؟ حالم خوبه چه کار میکنی شما؟ شام درست میکنم شام درست میکنی؟ نه شام خوردم چه خوردی شام؟ بله؟ ستو کو کیا بولتے ہیں آقا؟ بله نمیدونم ستو بگید مثلا ستو کے در فصل تابستان میخورن ستو کے در فصل تابستان میخورن نا؟ ستو کے ساتھ ہے؟ ستو کی خوب شما بفرمایید سکینه سلام خوب هستی شما سلام خوبم شما خوبی خوبم متشکرم فرمانده شما چه خبر آنا خوبم خوش میگذرد بله زندگی خوش میگذرد خیلی خوب شما بفرمایید هوا چطور ممبئی هوا چطور هوا اینجا معتدل است هوا معتدل است شما امشب شام چه میخوری؟ من امشب شام لپه میخورم خیلی خوب شما همیشه شما مثلا همواره یعنی همیشه شما شام درست میکنی غذا درست میکنی؟ بله آقا نان هم میپزی؟ نان هم شما میپزی؟ چی؟ بله نان هم شما میپزی؟ بله خیلی خوب خوب دوستان میخوانی؟
علیکم السلام. بله من خوبم، شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما چه خبر؟ بله انها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ خوبم، خوش میگذرد. بله زندگی خوش میگذرد انشاءالله، وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشی انشاءالله. شما هم همچنین سلامت. ماما امشب چه میخانی؟ ما این شب درس پنجم. بله درس پنجم بنویسی دوستان. بله بخوانی درباره یه نظم است، درباره یه شعر است. بله یه شعر است درباره چی؟ این چشمه و سنگ، چشمه و سنگ، چشمه و پتھر، چشمه و پتھر. آپس میں گفتگو ہے، بحث بازی ہے. بله بنویسی ابرام. بله جسے ہم کہتے ہیں نا ابرام، یعنی منت کرنا، سماجت کرنا، ٹکراؤ، اصرار کرنا، جسے ہم کہتے ہیں نا اصرار، یعنی اصرار. ابرام یعنی اصرار، یعنی اڑ جانا جسے کہتے ہیں ہم. کیا کہتے ہیں؟ اڑ جانا کہتے ہیں نا، اڑ گئے اپنی بات پہ، ہٹنے کو تیار نہیں، اڑ جانے کو کہتے ہیں. بھلے ابرام بے رہ یعنی راستے میں، در راہ کی شارٹ فارم ہے. در راہ کی شارٹ فارم ہے در راہ. اس شعر میں آپ جانتے ہیں کچھ تبدیلی ہو جاتی ہیں الفاظ میں، کچھ تبدیلی ہو جاتی ہیں. بے رحم یعنی راستے میں، راستے میں. بے نرمی، بے نرمی رفتار نگار، مہربانی کے ساتھ، مہربانی نرمی کے ساتھ. دوستان ورڈ تو بولیے ابرام بے راہ بے نرمی، تیرے دل، تیرے دل، تیرے دل، تیرے دل یعنی سخت دل، سخت دل. بھلے سخت دل یعنی جس کے دل میں نرمی نہ ہو، بھلے رحم و عطوفت و مہربانی نہ ہو. جس کے دل میں رحم مہربانی نہ ہو، رحم مہربانی نہ ہو. مینا وسی دوستان جنبیدن، جنبیدن بخانی دوستان جنبیدن، جنبیدن یعنی ہلنا، جنبیدن یعنی ہلنا. احسن، ہلنا، ہلنا، جنبیدن یعنی ہلنا. درخت می جنبد، بلے شاخہائی درخت، ہنگامے کے بعد می آیا، وقتی کے بعد می آیا، شاخہائی درخت می جنبد، شاخہائی درخت، درخت می جنبد یعنی ہلنی لرسنا، ہلنا لرسنا. چشمے، چشمے یعنی چشمہ، چشمہ جانتے ہیں پانی جو ابلتا ہے جہاں سے، چشمے. خارا بہت سخت قسم کا ایک پتھر ہوتا ہے. چشمے جھرنا پتھر، ایک قسم کا پتھر ہوتا ہے. ہاں نا جھرنا، جھرنا جو ہوتا ہے وہاں سے نیچے گرتا ہے، چشمہ زمین میں سے ابلتا ہے. سخت پتھر، ایک قسم کا سخت پتھر. آپ پرانی اردو میں استعمال بھی دیکھیں گے یا نظموں کو پرانی اردو میں، سنگ خارا، سنگ خارا یہ ورڈ آپ کو دکھائی دے گا. سنگ خارا پتھر ہوتا ہے، بہت سخت ہوتا ہے. بھلے خارا کے بعد کیا تھا؟ دو چار تھا میں نے، یعنی درستار سے مانا ہے مقابلہ کیا، درستار، درستار کی جسے کہتے ہیں ڈٹا، کہتے ہیں نا ڈٹنا. بھلے نویشی دوستان
बाप को नाम तहसील पहुंचे हुए हैं, भले आगा बाप को नाम आगा एक मिनट भले आगा पाक कुनीत इलाहाबाद के चल बसेंगी छे का शादी हसन बच्चा हाथ में गाना मतलब दिए खूब है सुबह दिए ऐलान ऐलान सुबह दिए खुशहाल हस्ती दिए जो बच्चा हस्ता बक्ति बच्चा भाषण हवा कर दिए है ठेले खूब है बक मले ना हमेशे बच्चा भाषी इंसान में मले दो चार मले दो चार दो चार दो चार मिनट की दो चार दुश्वार दुश्वार बेटा दो चार दो चार यार आपकी क्लास में पता नहीं मैं देखिए कुछ दिन से पता नहीं क्यों अब ऐसा लगने लगा आपकी क्लास में जब से जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं जैसे मैं अकेला ही पढ़ रहा हूँ और अकेला ही पढ़ा रहा हूँ ना कोई हूँ ना जी कम है तो थोड़ा आप लोगों को और थोड़ी सी वो दिखानी चाहिए थोड़ा सा एक्टिविटी दो चार दुश्वार दुश्वार भले जोर आजमाई उर्दू में भी कहते हैं जोर आजमाई जोर आजमाई जोर आजमाई सख्त सर सख्त सर संगे सर संगे सर संगे साथ सैली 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 एक सैली होता है सैली होता है भले बताओ जी भले सैली की भी दूंगी सैली है तमाचा करम करम कज आन कज दो चार यानी मुबतला कहते हैं दो चार बीमारी मुबतला गिरफ्तार दुश्वार यानी सख्त दुश्वार यानी सख्त मुश्किल जोर आज मैंने जोर आजमाई पहलवान नहीं ताकतवर पहलवान ताकतवर सख्त सर कहते हैं ना आड़िया जिसे कहते हैं लजबाज लजबू टेढ़ा टेढ़ा जिसे कहते हैं बड़ा टेढ़ा आदमी है ये भले बड़ा टेढ़ा आदमी कहते हैं सख्त सर लजूज आड़िया जिसे कहते हैं आड़ियल संग जाते हैं संग साथ यानी मजबूत पत्थर सेली सेली तख्ते सर टेढ़ा है तमाचा तमाचा टेढ़ा आदमी सर सब सर टेढ़ा आदमी होता है टेढ़ा मतलब वो टेढ़ा नहीं कलस्ती टेढ़ वो मतलब लोहा टेढ़ा हो गया टेढ़ा तो आदमी टेढ़ा होता है टेढ़ा आदमी कहते हैं बड़ा सीधा आदमी यार यार ये आदमी बहुत टेढ़ा है अड़ियल है लजूज है बदतमीज है करम लोथ करम एहसान तमाचा कज़ान शॉर्ट फॉर्म है के अज़ान के अज़ान के उससे के अज़ान की शॉर्ट फॉर्म है ये के अज़ान की शॉर्ट फॉर्म है कज़ान कमालिया अरबी है ये कमालिया पाकिस्तान दोस्तान बलिया बाप भी को नाम एक दकीके बाप को नाम कैसे इन पौधे में भले तो बादशीन छे बादशीन कमाहिया अरबी वर्ड है कमाहिया
कमा हिया कंदन तो आप पहले पढ़ चुके हैं, कंदन की हस्ती भले गिरासंग नागे नागे नागा की शॉर्ट फॉर्म है, नागे भले नागे नायक बेबार नीकबख्त यास कमाहिया अरबी वर्ड है, जैसा के युद्ध कमाहिया यानी जैसा के हो, जैसा के है, जैसा के है यानी जैसा मुनासिब है। कंदन याद है वो खेत वाला किसान वाला कंदन पौधा बोले यहाँ पर कंदन बोले कंदन की यानी की हस्ती की हस्ती यानी कौन हो आप कौन हो गिरांसंग बोले वजनी पत्थर नागे यानी नागहान की शॉर्ट फॉर्म है, क्या है कि नागहान नागा की शॉर्ट फॉर्म है, नागा की शॉर्ट फॉर्म है यानी नागहान भी खबर बेखबर नागहान नायक बेबार हासिल नहीं होगा साधक नहीं इंसान यानी सआदतमंद खुशबख्त सआदत यास नाउमीदी यास नविष्टि दोस्तान चिश्मे ओ संग बिस्मिल्लाह रहमान रहीम दर्स पंजूम चश्मे और संग चश्मा और पत्थर
जुदा शो जेकी चश्मे अज सार चश्मे पहाड़ों से एक चश्मा जुदा हुआ, या चौहान से जारी जा हुआ। पहाड़ों से चश्मा जुदा हुआ, वहीं वहां से चला, वहां से जुदा चला होके जारी हुआ चला। अब जाहिर सी बात है, पानी बह के पहाड़ों से तो आता है चश्मा। बेरहगश नागह पे संगी दो चार, अच्छा बेरहगश यानी रास्ते पे चला, नागह यानी नागा अचानक बेसंगी दो चार। एक पत्थर से गिरफ्तार हुआ यानी एक पत्थर से बिन टकराया। बिनर्मी चनील बोबा संग सा, नरमी के साथ मेहरबानी के साथ चश्मे ने किससे कहा, सख्त पत्थर से उससे कहा, करम कर दे राही दे ए नीक बख्त, करम करो रास्ता दो ए सादतमंद मुझे रास्ता दे दो। गिरान संगे तीरे दिले सख्त सर, गिरान संगे तीरे दिले सख्त सर। वजनी पत्थर, अड़ियल और जालिम तारी, सख्त पत्थर और लजूज और टेढ़ा पत्थर यानी अड़ा हुआ ताड़ियल। ज्यादा सेली वगो चमारा कहा, दूर है पिसार बेटे दूर हो जा। न जुम्बी दम असेलो अस्तेले जूर आजमाई, मैं भले पहलवान सैलाब से भी नहीं हिला, पहलवान तमाचे से भी, दया पहलवान नहीं पहलवान ताकतवर से सर ताकतवर, ताकतवर ताकतवर से ताकतवर, सैलाब से सैलाब से भी भी मैं नहीं हिला। पत्थर कह रहा है गुरूर में, नहीं पत्थर गुरूर में है, घमंड में है, घमंड में चूरे वो कह रहा है, मैं बड़े, तू चश्मा है मामूली सा, मैं बड़े बड़े ताकतवर पहलवान सैलाब से न हिला। कि तू कौन है, क्यों तू के पीछे तू जुम्ब जाई, तू कौन है जो तेरे वजह से मैं जगह से हटूं, पीछे तू जुम्बम से जाई कि तेरे सामने मैं एक जगह से हिलूं, तू कौन है, तेरी हैसियत क्या है, तेरी औकात क्या है। पत्थर घमंड में कह रहा है, क्या कह रहा है, जब पहाड़ से चश्मा जारी हुआ और जाके बहते बहते रास्ते में बड़ा पत्थर टकराया, उससे कहा कर्म करो, जगह दे दो, रास्ता दे दो नेक बख्त इंसान। जी भले गिरान तंगे तो फिर क्या कहा, वो टेढ़ा दिल था, वो अड़ गया, वो तो तमाचा मारा, का दूर हो जा, मैं बड़े बड़े ताकतवर और सैलाबों से नहीं ना, तू कौन है जो तेरे सामने मैं जगह से हिलूं। नशु चश्मे अस्पासों संग सर, नशु चश्मे अस्पासों के संग सर, यानी चश्मा जो है वो पासों के संग पत्थर के जवाब से सर्द नहीं हुआ, यानी मायूस नहीं हुआ, मायूस नहीं हुआ। बेकंदन दरिस्तार अबराम कर, बेकंदन यानी खोदने पे लग गया, यानी जमीन से निकालने लगा। वह दरिस्तार यानी मुकाबिमत की मुकाबला करने लगा, वह अबराम कर यानी इसरार की पाफिशारी की मुकाबला किया। बसी कंद उतारी, बहुत खोदार कोशिश की, वो कोशिश नमूद और कोशिश की के अजान संगे खारा रही बरगुशूद, के उस सख्त पत्थर से कोई रास्ता खोले, कोई रास्ता खोले। बेचारे ने चश्मे ने बहुत कोशिश की, जे कोशिश बे हर चीज खाही रसीद, जे कोशिश कोशिश के जरिए से हर चीज तक आप पहुंच सकते हैं। बेहर चीज खाही, जो चीज भी चाहते हो, कमा हिया रसी जैसा कि वह है, ऐसे तुम वहां पहुंच जाओगे। कमा बोरो कारगर बनो, काम ही करो, कारगर बनो तो उम्मीदवार, और उम्मीदवार बनो के अज्यास, क्योंकि नाउम्मीदी से जुज मर्ग नायक बेबार, नाउम्मीदी से मौत के अलावा कोई और चीज हासिल नहीं होती। भले गरत पायदारी गर, अगर तू पायदारी अस दरकनारहा शवत से हिल पीछे तू दुश्वारी, भले दुश्वार यानी गरत पायदारी है, अगर तेरे अंदर पायदारी है, मुकावेमत है कामों के अंदर, शवत सहल पीछे तू दुश्वारी, दुश्वार हा यानी दरकार, अगर कामों में तुम्हारे पास पायदारी है, टिकाऊ है मन है आपके अंदर, शवत सहल पीछे तू, तुम्हारे सामने हल्का हो जाएगा, आसान हो जाएगा, क्या चीज सख्ती, तो तुम्हारे सामने सख्तियां आसान हो जाएंगी। मुतवज्जे शुदीर भले अलान का कुनी दुस्तान नुक्ते हा दर किताब शिशुम, छठी किताब में ना देखिए, दर किताब में पंजुम बोध वो दर मसनबी आशना शुदीर मसनबी कालिब या तेरे पारसिया, पारसी अशआर का एक सांचा है, कालिब है कि तमाम बैत हायान, उसकी तमाम बैत एक वजन पे
कही जाती हैं। वह हर बैत आन दारा काफिया मुस्तकिल, हर बैत का उसमें एक मुस्तकिल काफिया होता है। इन नौ शेरा मसनवी गोविंद, इस तरीके के अशार को नज्म को क्या कहते हैं, यानी हर मिसरा, यानी उसके हर मिसरा दूसरे मिसरे के मुकाबले हम काफिया होता है। वह चून हर बैत, क्योंकि हर बैत यानी हर मिसरा दो काफी दार दो काफी रखता है। इन नौ शेरा इस तरीके के अशार को मसनवी कहते हैं, इसलिए क्या है ये मसनवी है। ये क्या है मसनवी, कोसार दो चार, सख्त दोनों मिसरों का, जिसे हम दो मिसरे कहते हैं बैत कहते हैं, दोनों का वजन एक है, कोसार दो चार, सख्त बख्त सर पिसर, आजमाई जाई, सर्द कर्द, नेमूद बरगुशूद, रसीद रसीद, उम्मीदवार बेबार, कारहा दुश्वारहा। तो ये दो दो करके मिसरे हम वजन है ना, इन्हें मसनवी कहते हैं, इन्हें मसनवी कहते हैं। तेदाद बैत है मसनवी, मसनवी के जो बैत होते हैं जिसे हम मिसरा कहते हैं महदूद नहीं, जिसे महदूद नहीं होते हैं वो बेहमीन इल्लत, इसी वजह से बेशतर इन्नो शेर अक्सर इस तरीके की नज़में या अशआर तारीखी हादसात और लंबी लंबी दास्तानें बयान करने के लिए यूज किया जाता है इस तरीके मसनवी को। मसनवी व रुबाई अस्काली भाई शेरियत, मसनवी और रुबाई अशआर का एक कालिम में से है कि अज ईरान में शायरे के शोहरा रखते हैं, ईरान से तमाम मुल्कों में गया है। वह बाधा दीगरान भी इन शिव अशारी सुरुदन, बाद में और लोगों ने भी इस तरीके के अशार कहने शुरू किए उर्दू में या और मसनवी और रुबाई। शायरान ईरानी, ईरानी शोरा दर जमीन है हमासी जंगी अखलाकी और इस तरीके के और बहुत ज्यादा बड़ी बड़ी मसनवी वजूद में लाए हैं। बेहतरीन तकसीम बराए मसनवी, मसनवी को तकसीम करने के लिए बेहतरीन कोता या बुलंद बुदन आनास, छोटा बड़ा, छोटी मसनवी बड़ी मसनवी, ये तकसीम है इसकी बेहतरीन तकसीम। मसनवी कूता छोटी मसनवी बीशतर बयान एक दास्तान कूता या हिकायत इस्तेफादे में शवर, छोटी मसनवी छोटी दास्तानों और हिकायत को बयान करने के लिए आती है। वह बैत हाई आन और उसके जो बैत होते हैं मिसरे अज एक बैत तब बैत एक से लेके 20 बैत तक और कभी कभी 100 बैत तक भी चली जाती है बात। अम्मा मसनबी हाई बोला, लेकिन जो लंबी मसनबी होती हैं दास्तान हाई दामनेदार लंबी लंबी जिनमें सीरियल वाइज दास्तानें होती हैं और बुलंदी होती है उसमें जगह वो इसमें आती हैं। किसमें मसनबी बुजुर्ग वाली में, गाह बे चंद हजार बैत भी रसन, कभी कभी चंद हजार बैत हो जाते हैं मिसरे इसमें मसनबी तुलानी जो है वो बुलंद तरीन व तुलानी तरीन किताबी के बे शिव मसनवी सरूद शुदयास, सबसे लंबी और बड़ी किताब के जो मसनवी में लिखी गई है शाहनामे है, शाहनामे जो अबुल कासिम फिरदौसी की है, शाहनामे फिरदौसी के तकरीबन 60,000 मिसरे हैं उसमें। नुक्ते दुगम वाजिहाई बयान इस्तस्ना, इस्तस्ना ने जुदा करने के लिए जो वर्ड यूज होते हैं फारसी में गैरस मगर जूस ये वर्ड इस्तेमाल होते हैं। इमरूज जूस अली हमें भी क्लास आमदान, अली को छोड़कर आज सब क्लास आए, हमें ये तलबा अहले आसिया आस्तन मगर मोहम्मद के अहले अफ्रीका। फारसी में इस्तस्ना जुदा करने के लिए जो वर्ड यूज होते हैं वो ये हैं, मुतवज्जिह शुद हिंदुस्तान दर मतन है इमरूजी, आजकल के जो मतन है बेशतर तरकीबें बेजुज ये ज्यादा इस्तेमाल होता है इस्तस्ना के लिए। हमें ये दोस्तान क्लास उमदन बेजुज अली, मन बेजुज किताब अव्वल, मैंने किताब अव्वल को छोड़कर तमाम किताब है मरकज आमोजी जबान फारसी का खानदम आमोजी जबान सेंटर के तमाम किताबों को मैंने पढ़ा पहली किताब को छोड़कर। अमीरुल मोमिनीन लकब कसीने लकब कसीने भी बादशाह बेजुज अली इब्ने अबी तालिब, अमीरुल मोमिनीन लकब किसी का नहीं हो सकता अली इब्ने अबी तालिब को छोड़कर। तवज्जो जूस के माने बख्श, जूस के माना पार्ट के हैं उजू के हैं या मिकदारिया कुल कुल में से कुछ के एक मजमू में से, वह नाबायद बजूस के बरा इस्तेस्ना बेकार मीरावद इश्तबा शवद, वो जूस जूस वो जूस और ये जूस में इश्तबा नहीं हो जाना चाहिए जो इस्तेस्ना के लिए आता है। वो जूस मामूरान पुलिस आस्त, यहाँ पे मत कह देना जूस जूस यहाँ के माना, यहाँ इस्तेस्ना के माना नहीं है जूस, जूस यानी पार्ट, वो जूस मामूरान पुलिस आस्त वो पुलिस के मामूरान का हिस्सा है। जुजियस किताब रखाना, मैंने किताब का एक हिस्सा पढ़ा पार्ट पढ़ा। खुदाया मारा जुजवे सरबाजाने इमाम असर करार भी दे, खुदावंद आलम हमें इमाम असर के सिपाहियों का पार्ट हिस्सा करार दे। मुतवज्जिह शुद हिंदुस्तान बिस्तर बेदानी, उम्मीद फकत बे खुदा,
हसन अलावी अला हुसैन अलावान रिवायत मिकुनात, हुसैन अलावान रिवायत करते हैं कि दर मजलिसी दानिश मियां मुफ्तम, एक महफिल में मैं इल्म सीख रहा था, पूलम तमाम शुदे बूद, मले मेरे पैसे तमाम हो गए थे, ये की अस दोस्तान हम गुफ्त, मेरे फ्रेंड पे से एक ने कहा बरा इन गिरफ्तारी पे चेक असी उम्मीदवारी, इस प्रॉब्लम में किसके उम्मीदवार हो, किससे उम्मीद रखते हो, मन गुफ्तम बे फला शख्स, मैंने कहा फला शख्स से, वो गुफ पस बे खुदा सौगंध, पस खुदा की कसम नियाजत बराबर देना कि तेरी जरूरत पूरी नहीं होगी, वे बे आरजूयत न रसी, तुम अपनी आरजू को नहीं पहुंच सकते, बे खास त्यास दस्त नया भी तुम अपने चाहे पर हाथ नहीं पहुंचा सकते, यानी तुम नहीं जो चाहते वो नहीं पहुंच सकते, गुफ्तम अस कुजामी हुई, तुम कैसे कह सकते हो कि मुझे हासिल नहीं हो सकता, गुफ्त अज इमाम सादिक शनी दिया, मैंने छठे इमाम से सुनाया कि खुदावंद करीमी फरमाया कि खुदावंद आलम फरमाता है बे इज्जत बुजुर्गी व शरफ व चीरगिया बर अर्श सौगंध, मुझे मेरी इज्जत बुजुर्गी और शरफ और मैं जो पूरे अर्श पे मैं कुदरत रखता हूँ उसकी कसम के रिश्ते उम्मीदवार बगैर खुदमरा ना उम्मीद पारे में कुना, मेरे से अलावा किसी और पर उम्मीद रखने वालों को गैर खुदाम अपने अलावा किसी और पर उम्मीद रखने वालों को बा ना उम्मीदी पारे में कुन, ना उम्मीदी के जरिए तोड़ दूंगा मैं उस उम्मीद को, दर नजद मरदुम लोगों के करीब नजदीक लिबास खारी बरूमी पोशानम, लोगों के सामने जिल्लत का लिबास मैं उसे पहनाऊंगा, खुदा बोलता है वो उराज नजद खुदम और उसे मैं अपने पास से वज एहसानम दूर मिकुनम और अपने लुत्फ करम से दूर कर दूंगा, आया दर सख्ती हा क्या क्या मुश्किल में खुद गैर बेगैर मन उम्मीद मी बंदी मी बंदत, क्या मेरे मुश्किल में मेरे अलावा किसी और से उम्मीद रखता है, दरहाली के सख्ती बे दस्ते मन, दरहाली के सख्त मुश्किल भी मेरे पास मेरे से है, आया बेगैर मन उम्मीदवार भी शवत, क्या मेरे अलावा किसी और से उम्मीदवार होगा, व दर फिक्रश दर खाने गैर मरा भी खूबा और अपने जहन में वो ये सोचता है कि मेरे अलावा किसी और का दरवाजा खटखटाएगा, दरहाली के लिए दरहा बे दस्ते मन, दरहाली के दरों की दरवाजों की चाबियां मेरे पास है, वह दर मन बराए कसी के मरा बे खानत और मेरे मेरा दरवाजा जो मुझे पुकारता है खुशूद उसके लिए खुला है, वह आन दर है दीगर बस जाए वह बाकी दूसरे दार बंद है, चेकसी दर गिरफ्तारी है, कौन है जो अपनी प्रॉब्लम्स में बेमन उम्मीद वस्ते कि जिसने मुझसे उम्मीद लगाई हो और मैंने उसको नौ उम्मीद किया हो, बच्चे कसी दर कारे बुजुर्गी बेमन उम्मीदवार शुदे, कौन है वो जो बड़े काम में मुझसे उम्मीद की हो और मैंने उसे उम्मीद को मैंने उसको तोड़ा हो पूरी दया, कौन है ऐसा जिसको मैंने ऐसा किया हो, मन आरजू हाई बंदगान अमरा नजद खुद निगाहमी दाराम, मैं अपने बंदों की दुआओं को आरजुओं को अपने खुद महफूज रखता हूँ, वली आनात बे आन राजी निमिशवन, लेकिन वो लोग इस पर राजी नहीं होते, मन आसमान हाय अमरा, मैं अपने आसमानों को असकसानी के वो लोग के जो तस्बी गुफ्तन बराए मन खस्ते निमिशवन, जो मेरी तस्बी करने से नहीं थकते, मैं अपने आसमानों को उन लोगों के लिए पुर कर दे पुर कर रखा है, बयानान फरमान दा दिया, मैंने उनको हुक्म दिया है कि दरहाय मियाने मानो बंदगान अमरा न बंदन, कि मेरे और मेरे बंदों के दरमियान के दरवाजों को बंद न करें, वाली इन बंदे लेकिन ये बंदे मैं सुखाने मान एतमाद नहीं कोना, मेरी बात पर भरोसा नहीं करते, आया इंसान नहीं जानता, इंसान नहीं जानता कि हर मुसीबत के बारुवारिद मिशवत, हर प्रॉब्लम जो उस पर वारिद होती है उस पर आती है, कसी जुज़्रमान कोई मेरे अलावा या पास से ज्यादा है, मतलब मेरी इजाजत के अलावा नहीं था वाला अल्लाह पर तरफ पूरा, मेरे या मेरी इजाजत के अलावा कोई उसे हटा नहीं सकता उस मुसीबत को, बस चेशु दे, बस क्या हो गया है मन गाफिल, क्या हो गया है इंसान उससे गाफिल है, चीज इरा के नफाक तो वो चीज जो उसने नहीं मांगी थी बेहसान पे उदादम, मैं अपने लुत्फ करम से मैंने उसको दी जो चीज ना मांगी होती थी, सिपा साधु गिरफ्तार उसके बाद मैंने उससे ले ली, वली उस उरा गचरा अस गैर मन गिरफ्त, लेकिन उसकी तलाश उसने मेरे अलावा किसी और की तरफ से की, आया गुमान भी तुम्हारा, क्या वही सोचता है कि मन पीशत खासदन कि मैं मांगने से पहले उसके तलब करने से पहले दे दूंगा, हंगामी के बेफात तलब, जब भी वो तलब करना चाहे पास उसने भी दूं, क्या मैं उसका जवाब नहीं दूंगा, आया मन बकील, क्या मैं कंजूस हूं कि मांगा मैंने कि बंदा मेरा बकील बकील भी शुमारत कि मेरा बंदा मुझे बकील मानता है, मगर एहसान और बख्शीश अत मनीज, क्या एहसान और बख्शीश अता मेरी तरफ से नहीं है, मगर गुजर तो रहमत, क्या माफ करना रहमत करना मेरे हाथ में नहीं है, मगर मन चाहेगा आपको है मुस्तम, क्या मैं तुम्हारी दुआओं और आरज़ुओं की जब चाहेगा नहीं हूँ मरकज नहीं हूँ, ये खुदा कह रहा है, मेरा अलावा कौन है जो आरजू को तोड़ सकता है,
आया आना नाजीन के, क्या वो लोग इस वजह से कि बगैर ईमान उम्मीदवार में शवन नहीं मेरा सन, क्या वो मेरे अलावा किसी और से उम्मीद रखे इससे नहीं डरते, मेरे अलावा किसी और से उम्मीद रखने से नहीं डरते। अगर अहले आसमान हा व जमीन, अगर जमीन और आसमान के रहने वाले हमें की सब के सब आरजू ही बेकुरन कोई आरजू करें, कोई दुआ करें, वह मन हर खुदा मजाना पे अंदाजे उम्मीद शाना ताकुनम, मैं हर एक को उनके बले उनमें से हर एक को उनकी उम्मीद के मुताबिक अता करूं। आसमान मान रवाइयम जर्री कम, अगर मैं पूरी दुनिया मिलकर कोई एक चीज मांगे और मैं उनको उसकी उनकी उम्मीद की बेमकदार अता कर दूं, तब भी मेरी हुकूमत में से एक जर्रा कम नहीं होगा, कम नहीं निशवर छेगुने कम शब, कैसे कम हो सकता है। दराली के मन सरपरस्त ध्यान आता हूं कि जितना सरपरस्त मैं हूं कैसे कम हो सकता है। बस वाय पर ना उम्मीद आनज रहमतम, बस वाय हो जो मेरी रहमत से ना उम्मीद है, वो बले व बदारा बरकसानी अजमन ना फरमानी कर दे वह परमाना कुनन, और वैन वो अफसोस है उनके लोगों पर कि जो मेरी नाफरमानी करते हैं और मुझसे नहीं डरते। اصول کافی جن سے صفحے 150 ہو یہ کہ وصلى الله علی محمد وآله الطاهرین اللهم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔ دوستان انشاءاللہ موفق و معید باشین، مراقب خودتان باشین، خدا نگہدار شما۔